अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ज़ैनब। मैं एक माँ हूँ और माँ ही इस दुनिया में सबसे बड़ी डॉक्टर है। मैं ये नहीं कहती कि डॉक्टर्स की ज़रूरत नहीं है इस दुनिया में, मगर माँ अगर ना हो तो डॉक्टर्स भी कुछ नहीं कर सकते। खैर, हर बंदा अपने अपने प्रोफेशन में बहुत बेहतर है, मैं इस चीज़ को जानती हूँ, मगर जो कुछ माँ कर सकती है अपने बच्चों के लिए वो कोई भी नहीं कर सकता। और मेरा आज का टॉपिक है बच्चों को विकार दिलवाने का। जो न्यूली मदर्स होती हैं उनकी बहुत सी मुश्किलात होती हैं, बहुत सी परेशानियाँ होती हैं, बहुत प्रॉब्लम्स में आ जाती हैं क्योंकि उन्हें कोई समझाने वाला बताने वाला नहीं होता। तो मैं जानती हूँ, मतलब मैं जब नई माँ बनी थी तो मैं भी इन चीज़ों से बहुत परेशान थी। तो मुझे जो अपने फर्स्ट पे सबसे पहला मसला दरपेश आया था वो था बच्चे को फीड करवाने के बाद क्या किया जाए जिससे वो वॉमिटिंग करके अपना दूध ना निकाले। इस तरह की परेशानी अक्सर ही जो है वो न्यूली मदर्स को आती हैं दरपेश, और इसी वजह से मैं ये वीडियो बना रही हूँ क्योंकि ये प्रॉब्लम्स मेरे साथ भी पेश आई थी। तो अब मैं चाह रही हूँ कि किसी और के साथ हो तो उसको इसका जवाब मिल सके। इस वीडियो में मैं आपको कुछ क्लिप्स दिखा रही हूँ जिसमें आपको समझ आएगी कि फीड करवाने के बाद आपने बच्चे को किस तरह से बर्पिंग करवानी है, मतलब डकार दिलवाना है। इस क्लिप में आप देख रहे हैं कि एक माँ जो है वो अपने न्यूबॉर्न को अपनी सीने से लगाकर और उसकी कमर पे हाथ फेर रही है जिससे कि उनका बच्चा जब बर्पिंग कर सके और डकार ले ले और दूध हजम हो जाए उसका। और अगली क्लिप में भी आप देखेंगे कि उसमें एक औरत जो मतलब न्यूबॉर्न नहीं है, उसका बेबी, वो उस बच्चे की जो है ना उसको अपनी गोद में बिठाकर उसके फेस को इस तरह से पकड़ा है और पीछे से उसको बर्पिंग करवाने की कोशिश कर रही है। जब बच्चा छोटा होता है, जो मतलब अभी न्यू पैदा हुआ है, उस बच्चे के लिए तकरीबन कुछ सेकंड्स में ही उसका दूध जो है ना वो हजम हो जाता है और इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता और बस थोड़ी देर के लिए ही आपको ये करना पड़ता है अमल। इसके बाद आप खुद ही देखेंगे कि बच्चा खुद ही जाए ना डकार ले लेगा और वो लेने के बाद उसका दूध हजम हो जाएगा। अगर फीड करवाते हुए ही बच्चा सो जाएगा तो बाद में आप उसको मतलब दूध हजम नहीं करवाती तो इस तरह हो सकता है कि बच्चा जो है वो वॉमिटिंग कर सकता है और दूध निकाल सकता है। अक्सर मुंह और नाक से बच्चे जो है ना दूध निकाल देते हैं। उसकी वजह यही होती है कि माँ फीड करवाते हुए बच्चे को सुला देती है और उसको दूध हजम नहीं करवाती। तो हर माँ की कोशिश होती है कि उसका बच्चा सुकून से रहे और अच्छी ज़िंदगी जिए। तो आपको ये थोड़ा सा तो करना पड़ेगा अपने बच्चों के लिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी और इससे आपको कुछ सीखने को मिला है तो आपकी मेहरबानी होगी कि आप सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि मज़ीद आगे जितनी भी वीडियोस आएँ आप उसको देख सकें। और मेरे चैनल को फॉलो करना मत भूलिएगा ताकि आगे जितनी भी मज़ीद वीडियोस आएँ उससे आपको सीखने को मिले। मैं आपकी ज़ैनब और एक माँ, इस तरह आप हैं।